पकड़ मनोहर, मनोहर बे जय हिंद। इतने खड़े। जय हिंद सर, जय हिंद। पकड़। सॉरी सर, आइए बैठिए सर, बैठिए प्लीज, प्लीज सिट डाउन सर, बैठिए सर, प्लीज बैठिए। कहा तेरे सर पे बैठ जा, हम कह रहे पकड़। हम थैंक यू वेरी मच सर। सर मेरे बच्चे आपको बहुत दुआएं देंगे सर। नहीं दे पाएंगे सर ले लीजिए, फ्री में ले लीजिए। फ्री में भी ना चाहिए, कहा से जे आम तेरे लाने है ही नहीं है दादा, जे कमिश्नर साहब के लाने वाली आई है चौराहे से। मतलब मैडम ने आपको आम की पेटी दे दी? ए बात सुसी भाई, आम की गुठली न दे, सेटिंग करके यहाँ ले आई। ठेला लगा तो एक आदमी उते हमने सेटिंग करी तो उठाइए पेटी उतहीं से यहाँ उठा ले आई। कमिश्नर को क्या पता कि अतवीर मामा के जो केला आम है उनको स्वाद कैसे हुए। घटिया इंसान। क्या बोलो? आ गए हप सिंह। जैन साहब, जैन साहब, आओ, आओ। जय। मैडम नमस्ते। कम डार्लिंग, कम। आओ बैठो। आओ आओ। आप पेटी आ गई? पेटी ना आई साहब, आम की पेटियां आ गई, भर भर के ले आई। एक आपकी मैडम के लाने, एक दूसरी मैडम के लाने। दूसरी मैडम? कौन दूसरी मैडम? ये पेटियां किसके लिए आई है बताइए ना, कौन है? मुझे क्या मालूम। अरे हप्पू तुम बताओ ना यार। दूसरी मैडम है ना, आईजी की मैडम है। असल में कहा है कि आईजी की मैडम की भी फरमाइश है कि हप्पू सिंह आम तो हमें चाहिए ही चाहिए, कैसे अतवीर मामा के आम फेमस बहुत है ना। तो एक आपकी लाने ले आई, एक उनकी लाने ले आई। आईजी मैडम के लिए लाए हैं। अरे डार्लिंग वो सब तुम छोड़ो, तुम आम खाओ। हाँ मनोहर आम दो। दो मैडम को, दो फ्रेश निकाल के, दो फ्रेश। खाओ मैडम। ये कितना नरम है, पूरा गला हुआ लग रहा है। ना जो गलू नहीं है, असल में कहा है जितना रस भरे आम ज्यादा है ना, सॉफ्ट हो गए हैं। ज्यादा सॉफ्ट में कहा ज्यादा ताकत भी नहीं लगाना। चुसना आम है ना जी, साथ में ऐसे देखो पच्चे से दबाओ, गच्चे से अंदर जाती हैं। एक बार टेस्ट तो करो, कैसो लगू? दिस इज रॉटन। ना जी केला आम है, गारंटी केला आम है। अरे सड़ा हुआ आम है। जैसा आदमी वैसे आम। कब अतवीर मामा ने सड़े भाई आम भेजे, हम उनकी टाटा फेस कर देंगे मैडम, आप टेंशन ना लियो। व्हाट टाटा फेस? नहीं मतलब हम उनके गुर्दा छील देंगे, गुर्दा। व्हाट काइंड ऑफ लैंग्वेज इज दिस? दरोगा जी, ये लो आम। वो कहा है ना, तुम निछावर के चक्कर में सड़े आम की पेटी ले आए। और सुनो, ये दे दूंगा ठरकी कमिश्नर है, पहचान नहीं पाओ कि केला आम है क्या दूसरा आम है। आप घर आओ, ना हंटर रेडी है, दिखाती हूँ मैं। जो बालू टेस्ट करो, जो बालू एक बार टेस्ट करो। डार्लिंग वो जो फ्रेश है। यू आर सस्पेंड। अरे सर हमें एक मौका दे दो, अब की बार तुम बढ़िया आम आपके घर पे ना भिजवाओ, मतलब आपके मुंह पे मार देंगे। नहीं मुंह पे ना मारेंगे, मतलब कि आपको पेश करेंगे, आपकी खिदमत में पेश करेंगे। हमें एक मौका दे दो, तब सस्पेंड करिए। सुबह नहीं, कल सुबह नहीं। हम हमारी बात तो समझो। कल सुबह को क्या मतलब? जल्दी हो जाएगी सुबह। इस रात की सुबह नहीं, मतलब कि पुलिस होकर चोरी, वो भी आम की। कच्चू पता ना चले को। एक बात बता, अच्छा ये क्या है? तीरू बटुआ हमने मारू, पता चलो। रख। क्या बात है सर, सर गजब के जेब कतरे हैं आप। सर मुझे भी सिखा दीजिए प्लीज सर। फिर तुमने फालतू की बातें पी ली, हमें भी सिखा दी। होनर है जो गॉड गिफ्टेड होते हुए। सुन पहले, ये सब बात में ध्यान न लगा, जो बता चोरी होगी तो कैसे होगी, बाप दिमाग लगा। लेकिन सर हम रात में चोरी कैसे करेंगे सर? कच्चू पता ना चलेगा, तो प्लानिंग सेट है ना दादा। हम घर ही में जाएंगे, हम अभी फोन करके जो बोल देंगे रज्जू से कि सुनो थाने में बहुत अर्जेंट काम, अर्जेंट केस आ गया हुआ है, आज रात नहीं हम कल सवेरे आएंगे। बहुत बढ़िया सर, एक तरफ लोमड़ी का दिमाग, एक तरफ आप।
बोल बोल कि आप महान हो। आप हो सर। वो तो है ही, महान बोलना। वही तो मैं कह रहा हूँ, आप हो सर। तो बोल आप महान हो। आप हो सर। मनोहर, हम आजकल देख रहे हैं कि तू हमारी तुलना मतलब बहुत ही ज्यादा हैरे गहरे नक्कू खैरे ऐसे लोगों से कर रहा हुआ है। क्या करे सर, आपने अपनी इमेज ही ऐसी बना रखी है। हमने अपनी इमेज ऐसी बना रखी है? कहने का चाह रहा हूँ। नहीं सर, मेरा मतलब वो नहीं था सर। मैं तो ये कह रहा हूँ कि अब वक्त आ गया है आपको अपनी इमेज बदलने का। कैसे कैसे? जाली डिग्री। तेरे कहने को क्या मतलब है कि अब सोचा हम जाली डिग्रियन को धंधा करेंगे? नहीं नहीं सर, आपको नहीं करना है, वो तो ऑलरेडी हो चुका है सर। बहुत सारे पुलिस वालों ने जाली डिग्री बनवाकर नौकरी हथिया ली है। ये देखिए, इस फाइल के अंदर है सर। यही में आती है? यस सर। ये तो सब फर्जी हैं? ये सारे फर्जी सारे नकली दस्तावेज बना बना के लोग नौकरी पा रहे। वो क्या है ना सर, कुछ लोगों की औकात नहीं है, फिर भी थाने के दरोगा बने बैठे हैं, इन्हीं जाली डिग्रियों की वजह से। हमें ऐसो काय लग रहा है कि तू सीधो सीधो हमारे ऊपर मतलब हमें ताने मार रहा हुए। सही लग रहा है। हाँ? नहीं सर, मैं आपको ताने क्यों मारूंगा सर? आपने थोड़ी ना जाली डिग्री दी होगी, लेकिन आपकी भी डिग्री देखनी पड़ेगी सर। वो क्या है ना, ऊपर तक मुझे रिपोर्ट भेजनी है। ऐसो आदेश हुआ है? यस सर। हमारी डिग्री तो ना मिल पाएगी। पता था। कैसे पता था? नहीं मतलब सर, आपकी डिग्री कहाँ गायब होगी, कहाँ खो गई, ऐसे पूछ रहा हूँ मैं। जल गई, घर में जल गई, अलमारी में रखी थी, आग लग गई, जल गई डिग्रियां। जल गई या जला दी गई? जैन साहब, जय सर। चाय ले आओ। अदरक वाली चाय मंगवाएं। चाय पी लो, एक पी लो। हैं? हप्पू सिंह, हाँ साहब। मुझे तुम्हारी डिग्री देखनी है हर हालत में। पता तो चले किस स्कूल ने ऐसे घटिया इंसान को पास कर दिया। ऐसे बात कर रहे हो जो घटिया कौन? अरे साहब, जाकी बातन में ना हो। हम जो कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ ना कहेंगे। सच बात क्या है कि हमारा जो लौंडा है ना ऋतिक, वो दिवाली में पटाखा छुटा रहा हो तो एक था ये रॉकेट की दिशा बदल गई, वो घुस गई सीधो अलमारी में। वही में जरूरी दस्तावेज, जरूरी कागजात, वही में रखी थी डिग्रियां, और सारो फूक गो, अलमारी जल गई, कागज जल गए, डिग्रियां जल गई ना। सच बोल रहे हम, सच बोल रहे, हमारी डिग्रियां जल गई, खाक हो गई, राख हो गई। हप्पू सिंह, अभी भी मुझे तुम पे यकीन नहीं हो रहा है, लेकिन एक उपाय है। का उपाय? तुम्हें टेस्ट देना होगा। मैं तुम्हें कुछ आसान से सवाल पूछूंगा, तीसरी चौथी कक्षा के लेवल के मैं सवाल पूछूंगा, जिसके तुम आसानी से जवाब दे दोगे। उसके बाद फिर मैं आगे बता दूंगा कि मैंने खुद तुम्हारा टेस्ट लिया है और उन्हें यकीन हो जाएगा। साहब, आप समझ ही ना रहे। अरे ये तीसरी चौथी जो कक्षा को लेवल है, बात नहीं डर रहे हम। अरे आप कौन लेवल के क्वेश्चन कर दो, इज्जत तो इतने खराब हो रही कि दरोगा हप्पू सिंह अब टेस्ट देगू हैं, कैसे लगेगू? बिल्कुल अच्छा लगेगा सर। इसका क्या करें?